so tasty, so yummy। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं कुक चैनल, जिसमें आज हमारी रेसिपी है तंदूरी चाय, जिसमें हमने सब्ज़ पत्ती यूज़ की है। सो इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का और डिफरेंट बनता है। और जैसे आजकल बहुत ठंड है तो इसमें गले की उसके लिए ख़राश के लिए बहुत ही सूदिंग है। हमारी ये रेसिपी जो है ये 4 कप्स के लिए है। सो इसके लिए हमने पानी ऐड किया है 2.5 कप। और हम इसमें यूज़ कर रहे हैं अदरक, जो कि हमने प्रॉपरली छील भी लिया है, और ये तकरीबन 2.5 इंच का टुकड़ा है। और हम इसमें ऐड कर रहे हैं बड़ी इलायची 1, दालचीनी, लौंग और सब्ज़ इलायची। और हम इस चाय में यूज़ कर रहे हैं सब्ज़ पत्ती 1 टीस्पून। और ये हमारी रेसिपी 4 कप्स के लिए है। सो हमारा पानी जो है वो प्रॉपरली बॉयल हो चुका है। तो इस टाइम पे हमने इसमें ऐड कर दिए हैं जो हमारे अदरक के टुकड़े थे, वो भी ऐड कर देंगे हम। और जो हमारे गरम मसाले के थे, जो कि बड़ी इलायची थी, सब्ज़ इलायची वगैरह, वो भी सब हमने इसी टाइम पे ऐड कर दिए हैं। जब वो सब जो है इलायची वगैरह वो पक चुके हैं, तब हमने अपनी सब्ज़ पत्ती ऐड कर दी है। और जब उसने अपना रंग छोड़ दिया है तो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं 2 कप्स दूध के। अब हम इसको कवर करके बॉयल आने तक प्रॉपरली पकाएंगे। सो चाय जो है हमारी वो बॉयल हो चुकी है, तो हमने इसका ढक्कन हटा दिया है। और अब हम इस टाइम पे ऐड कर देंगे इसमें चीनी। हमने इस टाइम पे चीनी ऐड की है 4 टीस्पून, क्योंकि हमारी 4 कप की रेसिपी है और आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शुगर बढ़ा और कम कर सकते हैं। और चीनी डाल के भी हम इसको प्रॉपरली मिक्स करेंगे, फेंटेंगे जिसको हम कहते हैं। तो हमने इसको प्रॉपरली फेंट लिया है और इसको थोड़ी देर पकाएंगे, क्योंकि इसका रंग जो है सब्ज़ आएगा वो थोड़ी देर में आता है। तो इसका रंग जो है वो आना शुरू हो चुका है। तो अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको 5 से 10 मिनट के लिए दम पे रख देंगे। हमारी चाय जो है वो तैयार हो चुकी है। अब चाय जो है हम ये मिट्टी के कप्स में सर्व करेंगे। उसके लिए हमने तामचीनी का एक बड़ा पतीला लिया है और उसको चूल्हे पे रख दिया है। और इस पतीले के पींदे में हमने सारी जो हमारी प्यालियाँ हैं मिट्टी की वो रख दी हैं, और नीचे से फ्लेम हमने ऑन ही रखा है। और हमें इसको जो है 5 से 10 मिनट पकाना पड़ेगा, ताकि हमारी प्यालियाँ जो हैं वो प्रॉपरली गर्म हो जाएं और इनमें चाय का टेस्ट आ जाए। सो हमने इस टाइम पे पतीले को कवर कर दिया है और उसका फ्लेम ऑन कर दिया है। सो चाय को सबसे पहले हमने एक अलहदा से पॉट में छान लिया है, ताकि जो उसके सारी चीज़ें थी वो अलहदा रह जाएं और हम अपनी प्यालियों में उसको आसानी से डाल सकें। अब प्यालियाँ जो है हमारी वो गर्म हो चुकी हैं और हमारी चाय भी तैयार है। सो अब हम चाय जो है वो सर्विंग के लिए हमने चाय जो है वो प्यालियों में डाल दी है। प्यालियाँ इस तरह गर्म करके उसके अंदर डालने से उसमें मिट्टी की जो बर्तन होता है उसका अपना टेस्ट आ जाता है, जो चाय के मज़े को बहुत ही डिफरेंट कर देता है और बहुत ही वो मज़ेदार बनती है। हमारी चाय जो है वो सर्विंग के लिए तैयार है। ये बहुत ही मज़े की बनती है। सो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ऐसी मज़ीद रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। इसकी रिटन रेसिपी जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। ये चाय जो है ये गले की ख़राब जो होता है उसमें ख़राश आ जाती है, उसके लिए बहुत ही सूदिंग इफ़ेक्ट के साथ बहुत ही अच्छी चाय है। सो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। So tasty, so yummy।